learners, welcome back to my channel Aim for BHU. Today we will discuss coordination, a very important topic from business management. And students, आपको business management से related और videos channel की playlist में मिल जाएंगे. As I did a one topic one week series over it. And throughout the video, if you have any queries, just drop them in the comment box. I will surely address your concern. And just to remind, through my channel, I'm here to help you cover your syllabus and guide you throughout your journey. So stay tuned to my channel for more such videos. And let's begin now. So students, let's firstly see an introduction to what coordination is. So देख लेते हैं कि coordination होता क्या है basically. Coordination is the function of management which ensures that different departments and groups work in a sync. So coordination का basic meaning क्या हम बता सकते हैं? That coordination is a function of management. और ये function क्या ensure करता है या इस function के through management क्या achieve करना चाहते हैं? They want to achieve that different departments and the groups they work in a sync, यानी कि उनके जो workings हैं day to day वो सारी synced रहें, आपस में एक दूसरे से coordinated रहें. ये basically एक coordination का एक overall आप definition समझ सकते हैं, ठीक है. Therefore there is a unity of action among the employees, groups and departments. It also brings harmony in carrying out the different tasks and activities to achieve the organization's objectives efficiently. तो अगर आपके organization के different departments आपस में they will be coordinated, then क्या होगा इस बात से, जितने भी departments हैं और groups हैं, जितने भी employees हैं, अगर वो आपस में coordinated हैं, उनका coordination strong है, तो this will surely bring harmony in carrying out the task and activities of the organization. और ये जो भी सारी task हैं, activities हैं, ये क्यों की जाती हैं, ताकि जो organizational objectives हैं उसे efficiently जो है complete किया जा सके, achieve किया जा सके, ठीक है. So coordination is an important aspect of any group effort. When an individual is working, there is no need of coordination. Of course, अगर सिर्फ आप अकेले काम कर रहे हो तो आप किसके साथ कोऑर्डिनेट करोगे, किसी के भी साथ नहीं कर सकते ना. तो मतलब हमेशा कोऑर्डिनेशन के लिए एक बात याद रखिए कि यू नीड वन मोर पर्सन, एंड सिर्फ एक पर्सन के साथ कभी भी कोऑर्डिनेशन पॉसिबल ही नहीं है. तो कोऑर्डिनेशन हमेशा कहाँ जो है रिक्वायर्ड होता है, जहाँ पे ग्रुप एफर्ट्स कैरी आउट किए जा रहे हो. So therefore we can say that the coordination function is an orderly arrangement of efforts providing unity of action in pursuance of a common goal. So हम क्या बता सकते हैं coordination के बारे में, ऊपर पढ़ी हुई जितनी भी lines थी उनके through, that it is an orderly arrangement of efforts. यानी हम सबके जो combined efforts हैं उनको इस तरह से place करें, arrange करें, that unity of action should be in pursuance of a common goal. And in an organization all the departments must operate a part of cohesive unit of optimized performance. सो कोहेसिव क्या होता है बेसिकली, इट इज़ फ्रेंडली. कोहेसिव का मीनिंग जो होता है फ्रेंडली. तो यानी कि इसमें ये भी जो है ऐड किया गया है कि दैट इन एन ऑर्गेनाइजेशन ऑल द डिपार्टमेंट्स दे मस्ट ऑपरेट अ पार्ट ऑफ अ कोहेसिव यूनिट टू ऑप्टिमाइज परफॉर्मेंस. सो जितने भी जो है डिपार्टमेंट्स हैं वो अगर कोऑर्डिनेटेड होंगे और अगर उनकी जो है आपस में एक फ्रेंडली जेस्चर होगा एक दूसरे के लिए, तो दिस विल ऑप्टिमाइज देयर परफॉर्मेंस ओवरऑल, ठीक है. नेक्स्ट, सो नेक्स्ट वी हैव डेफिनेशंस ऑफ कोऑर्डिनेशन फंक्शन. सो बहुत सारे ऐसे जो है मैनेजेरियल स्पेशलिस्ट हैं जिनकी डेफिनेशन है कोऑर्डिनेशन फंक्शन के, को उन्होंने डिफाइन किया है अपने वर्ड्स में. तो स्टूडेंट्स, ये मैं हमेशा आपको बोलती रहती हूँ कि डेफिनेशन जो है हमेशा याद रखा कीजिए, और किसने दी थी ये उनके नाम के साथ ज़रूर याद रखिएगा. ऐसा होता है कई बार कि आपको क्वेश्चन में जो है सीधा सीधा डेफिनेशन को ऐसे कोट करके आपको चार ऑप्शन दे के पूछ सकते हैं कि ये डेफिनेशन किसने की कोट की थी या किसने स्टेट की थी, ठीक है. तो ये बहुत ही ईजिली इनसे क्वेश्चन आते हैं हमेशा, और 2019 में भी आपको एक क्वेश्चन मिल जाएगा कि मैनेजमेंट की डेफिनेशन पूछी गई थी वहाँ पर. तो इस तरह का के क्वेश्चन हमेशा से आते रहे, तो ये भी ध्यान रखिएगा. इसके लिए भी सारी जो डेफिनेशन यहाँ पे हैं आप चाहें तो नोट भी कर सकते हैं. सो सबसे पहले हम देखते हैं मूनी एंड रिले के. तो इन्होंने कहा था कि कोऑर्डिनेशन इज एन ऑर्डरली अरेंजमेंट ऑफ ग्रुप एफर्ट्स टू प्रोवाइड यूनिटी ऑफ एक्शन इन परस्यूट ऑफ कॉमन गोल्स. सो जहाँ पर कॉमन गोल्स होंगे और ग्रुप एफर्ट्स होंगे, वहाँ कोऑर्डिनेशन को बहुत ही आसानी से यूज़ करके एक अरेंजमेंट बनाई जा सकती है इस तरह से, सो दैट the common goals can be achieved efficiently and effectively. तो इन्होंने इसी तरह से इसको definition को quote किया है कि coordination is simply an orderly arrangement. ठीक है, आप हमेशा definition के लिए मैं ये बोलती रहती हूँ students की, आप part में अगर divide करके याद करेंगे बहुत ही आसानी से याद हो जाएगी. जैसे coordination is an orderly arrangement, इतना याद करके आप फिर ये देख सकते हैं कि orderly arrangement of what? Of group efforts,
ठीक है. और ये क्यों करते हैं, टू प्रोवाइड यूनिटी ऑफ एक्शन इन द परस्यूट ऑफ कॉमन गोल्स. सो ये मेरा तरीका है किसी भी डेफिनेशन को याद रखने का, इसलिए मुझे डेफिनेशन अपने स्कूल टाइम से अभी तक पूरी पूरी याद है, जिस भी इकोनॉमिस्ट की रहे, जिस भी ऑथर की रहे, ठीक है. तो ये इस तरह से याद रखेंगे तो ज़्यादा टाइम तक रिटेन रहेगी और आप किसी भी एलिमेंट को मिस नहीं करेंगे जो भी डेफिनेशन में इन्होंने कोट किया होगा. नेक्स्ट वी हैव चार्ल्स वर्थ की डेफिनेशन अबाउट कोऑर्डिनेशन. तो कोऑर्डिनेशन के लिए चार्ल्स वर्थ ने क्या कहा है, दैट इट इज़ द इंटीग्रेशन ऑफ सेवरल पार्ट्स इनटू एन ऑर्डरली होल टू अचीव द पर्पस ऑफ अंडरस्टैंडिंग. सो इनकी डेफिनेशन थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स है, बट समझने की कोशिश कीजिए, आपको समझ में आएगा आराम से. दैट कोऑर्डिनेशन इज वॉट, इट इज़ एन इंटीग्रेशन, यानी कि सारे जो सेवरल पार्ट्स हैं उनको अगर हम एक साथ इंटीग्रेट कर सकें तो वो कैसे कर सकेंगे हम, कोऑर्डिनेशन के थ्रू. एंड सेवरल पार्ट्स ऑफ वॉट, इन टू एन ऑर्डरली होल्ड टू अचीव द पर्पज ऑफ अंडरस्टैंडिंग, ठीक है. नेक्स्ट वी हैव हेनरी फेयोल की डेफिनेशन. ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट डेफिनेशन बनती है स्टूडेंट्स, क्योंकि हेनरी फेयोल और एफ डब्ल्यू टेलर की आई थिंक जितनी भी उनकी रिसर्च है, थ्योरीज हैं, वो हमेशा जो है हाई टारगेट पे होती हैं, उनके से क्वेश्चन ज़रूर आते हैं. सो ये भी पढ़ लीजिए डेफिनेशन, ये क्या बोल रहे हैं कि दैट कोड इन टू कोऑर्डिनेट इज़ टू हार्मोनाइज ऑल द एक्टिविटीज़ ऑफ अ पर्सन इन ऑर्डर टू फैसिलिटेट इट्स वर्किंग एंड इट्स सक्सेस. सो टू कोऑर्डिनेट इज़ टू हार्मोनाइज, यानी कि कोऑर्डिनेट करने का मतलब क्या है, इट इज़ टू हार्मोनाइज ऑल द एक्टिविटीज़ ऑफ अ पर्सन इन ऑर्डर टू फैसिलिटेट इट्स वर्किंग एंड इट्स सक्सेस. सो अगर आप किसी की वर्किंग को फैसिलिटेट करना चाहते हैं, अच्छी तरह से करना चाहते हैं और उसकी सक्सेस भी, तो ही मस्ट कोऑर्डिनेट, ठीक है. एंड नेक्स्ट इज कोऑर्डिनेशन इज नेसेसरी टू इनेबल अ पर्सन टू इम्प्रूव हिज फंक्शन, विदाउट कोऑर्डिनेशन वर्किंग कैन नॉट बी हार्मोनाइज, ठीक है. ये भी एक कोऑर्डिनेशन से रिलेटेड एक लाइन, एक छोटी सी डेफिनेशन है, आप चाहें तो याद रख सकते हैं इसे भी, ठीक है. नेक्स्ट वी हैव फीचर्स ऑफ कोऑर्डिनेशन. तो हम छोटी छोटी जो ये हेडिंग्स हैं उसमें से स्टूडेंट्स जितनी भी चीज़ें इंपॉर्टेंट लगी मुझे, मैंने उनको इंक्लूड किया है. तो फीचर्स से बेसिकली कैसे क्वेश्चंस आ सकते हैं, वो हमेशा आपसे इस तरह से पूछेंगे कि जैसे फर्स्ट जो है फीचर का जो फर्स्ट टॉपिक है, फर्स्ट पॉइंट है, उसे देख लीजिए, दैट इट इज़ रेलिवेंट फॉर ग्रुप एफर्ट्स एंड नॉट फॉर इंडिविजुअल एफर्ट्स. तो आप हमेशा कोऑर्डिनेशन से रिलेटेड एक इसका फीचर ज़रूर याद रखिए, इससे क्वेश्चंस बनते भी हैं, दैट इट इज़ ऑलवेज रेलिवेंट फॉर ग्रुप एफर्ट्स. ये कभी भी इंडिविजुअल एफर्ट्स के लिए नहीं होता है, इट इज़ ऑलवेज फॉर ग्रुप एफर्ट्स. एंड कोऑर्डिनेशन दिस इन्वॉल्व्स एन ऑर्डरली पैटर्न फॉर ग्रुप एफर्ट्स, ठीक है. इन केस ऑफ इंडिविजुअल एफर्ट्स, सिंस द परफॉर्मेंस ऑफ इंडिविजुअल डज नॉट अफेक्ट द फंक्शनिंग ऑफ अदर्स, द नीड फॉर कोऑर्डिनेशन डज नॉट अराइज. सो क्यों इंडिविजुअल एफर्ट्स में कोऑर्डिनेशन का कोई यूज़ नहीं है, कोई वहाँ पे इंपॉर्टेंस नहीं है उसकी, बिकॉज अगर आप एक इंडिविजुअल की परफॉर्मेंस को देखेंगे, अगर उसने बहुत अच्छा भी परफॉर्म किया होगा तो भी किसी और की फंक्शनिंग तो उससे अफेक्ट नहीं हो रही है, ठीक है. तो कोऑर्डिनेशन की यहाँ पे नीड ही अराइज नहीं होती. नेक्स्ट इसका फीचर देख लेते हैं, इट इज़ अ कंटिन्यूअस एंड डायनामिक प्रोसेस, ठीक है. हमेशा कंटिन्यूअसली होता रहता है ये भी, ठीक है. अदर फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट को भी पढ़ते वक्त हमने ये पढ़ा था, दैट दे आर कंटिन्यूअस. हमेशा ऐसा नहीं होता कि एक बार एक सेट ऑफ फंक्शंस को जो है कैरी ऑन कर लिया मैनेजमेंट ने एंड दे आर डन विद इट, ऐसा नहीं होता. हमेशा प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, देन स्टाफिंग, देन डायरेक्टिंग, देन कंट्रोलिंग, एंड कंट्रोलिंग के बाद तुरंत प्लानिंग फिर से शुरू हो जाती है, एंड दिस साइकिल कंटिन्यूज. तो ये कभी भी आप मत सोचिएगा कि जो है ये कंटिन्यूअस नहीं होते, हर एक फंक्शन मैनेजमेंट का हमेशा वो कंटिन्यूअसली कैरी आउट होता रहता है. और अभी आप कहेंगे कि इसमें तो कोऑर्डिनेशन कहीं आया ही नहीं, जैसे प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग में, तो ये सारे ही जितने फंक्शंस हैं ना, दे ऑल कंटेन कोऑर्डिनेशन इन इट. और मैं बता दूं आपको स्टूडेंट्स, जो हेनरी फेयोल ने एक बार ये मेंशन किया था कि जो प्राइमरी फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट हैं उनके हिसाब से उसके एलिमेंट्स क्या होने चाहिए, तो उन्होंने जो है कोऑर्डिनेटिंग को उसके बीच में रखा था, अपने जो फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट उनके अकॉर्डिंग उन्होंने डिफाइन किए थे. तो उन्होंने 6 प्राइमरी फंक्शंस बताए थे मैनेजमेंट के, जैसे हम 5 जानते हैं, यानी कि प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग, बट उन्होंने 6 कोट किए थे. उन्होंने सबसे पहले प्लानिंग से भी ऊपर रखा था फोरकास्टिंग को, तो उनके लिए फर्स्ट फंक्शन था फोरकास्टिंग, देन उन्होंने रखा था प्लानिंग को, देन ऑर्गेनाइजिंग को, देन ऑर्गेनाइजिंग के बाद उन्होंने स्टाफिंग एंड डायरेक्टिंग को मिला के कमांडिंग जो है एक एलिमेंट बताया था, उसके बाद उन्होंने कोऑर्डिनेटिंग एंड देन कंट्रोलिंग. तो यानी कि उन्होंने कोऑर्डिनेटिंग को इतनी इंपॉर्टेंस दी है कि उन्होंने प्राइमरी फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट में जो है इसको भी कोट किया था एक एलिमेंट की तरह, ठीक है. तो आप समझिए कि जितने भी अदरवाइज भी हम जब पढ़ते हैं बेसिक फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट, ठीक है, उसमें प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग एंड डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग, तो ये जितने भी फंक्शंस कैरी आउट हो रहे होते हैं स्टूडेंट्स, इसमें कोऑर्डिनेटिंग ऑलरेडी हो रहा होता है,
कोऑर्डिनेशन हमेशा वहाँ पे एग्जिस्ट करता है. शायद इसीलिए कोऑर्डिनेशन को एसेंस ऑफ मैनेजमेंट कहा जाता है. ये स्टूडेंट्स ये बहुत ही कॉमन सी जो है एक उसके लिए लाइन यूज़ की जाती है, दैट एसेंस ऑफ मैनेजमेंट क्या है, कोऑर्डिनेशन है. तो ये बात भी याद रखिएगा, कभी ऐसे क्वेश्चन में भी पूछ ले तो अब आप आसानी से आंसर कर सकते हैं. नेक्स्ट वी हैव, इट इज़ अ कंटिन्यूअस एंड डायनामिक प्रोसेस. कंटिन्यूअस बिकॉज इट इज़ अचीव थ्रू द परफॉर्मेंस ऑफ डिफरेंट फंक्शंस, एंड ऑल्सो इट इज़ डायनामिक सिंस फंक्शंस कैन चेंज अकॉर्डिंग टू द स्टेज ऑफ वर्क. ठीक है, तो यहाँ पे आप इस पॉइंट में ये भी डिफाइन किया गया कि कंटिन्यूअस क्यों है और डायनामिक है तो डायनामिक क्यों है. सो कंटिन्यूअस क्यों है, बिकॉज इट इज़ अचीव थ्रू द परफॉर्मेंस ऑफ डिफरेंट फंक्शंस. यानी कि कंटिन्यूअस इसलिए क्योंकि एक बार प्लानिंग कंडक्ट हो रहा है उसमें भी कोऑर्डिनेशन चाहिए, देन आपका ऑर्गेनाइजिंग है, देन स्टाफिंग है, जितने भी फंक्शंस कैरी आउट होते जाएंगे वहाँ वहाँ कोऑर्डिनेशन रिक्वायर्ड होगा. और जैसे ही कंट्रोलिंग तक पहुँचेंगे हम फिर फर्दर प्लानिंग करना शुरू कर देते हैं और फिर द साइकिल कैरीज ऑन. और इसीलिए ये भी एक कंटिन्यूअस प्रोसेस हुआ. और डायनामिक कैसे है स्टूडेंट्स, एज दिस फंक्शन कैन चेंज अकॉर्डिंग टू द स्टेज ऑफ वर्क. तो हमेशा स्टेज ऑफ वर्क और बिजनेस इन्वायरमेंट की डायनामिक नेचर की वजह से सारी चीज़ें बदलती रहती हैं, तो आपके बेसिक जो है मैनेजरियल फंक्शंस में भी चेंज आता रहता है और उसी के अलॉन्ग ये भी चेंज होता रहता है, इसलिए ये भी एक डायनामिक प्रोसेस है. नेक्स्ट फीचर वी हैव दैट मोस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैव सम सॉर्ट ऑफ कोऑर्डिनेशन इन प्लेस, हाउएवर द मैनेजमेंट कैन ऑलवेज मेक स्पेशल एफर्ट्स टू इम्प्रूव इट. ठीक है, हर एक ऑर्गेनाइजेशन में कोऑर्डिनेशन जो है एग्जिस्ट करता ही है, बट मैनेजमेंट दे कैन ऑलवेज मेक स्पेशल एफर्ट्स टू इम्प्रूव इट. वो हमेशा अपने कोऑर्डिनेशन को इम्प्रूव करने की ही कोशिश करते हैं स्टूडेंट्स, क्योंकि कोऑर्डिनेशन का होना इट इज़ वेरी बेनिफिशियल फॉर एवरी मैनेजमेंट. उनको पता है कि जितनी भी एफिशियंट और इफेक्टिव अगर वो अपनी जो है अपने एफर्ट्स को कैरी आउट करना चाहते हैं तो कोऑर्डिनेशन उनके लिए बहुत ही ज़्यादा उनको रिक्वायर्ड होता है. ठीक है, नेक्स्ट फीचर वी हैव, कोऑर्डिनेशन एम्फसाइजेस द यूनिटी ऑफ एफर्ट्स. ठीक है, दिस इन्वॉल्व्स फिक्सिंग द टाइम एंड मैनर इन विच द वेरियस फंक्शंस आर परफॉर्म्ड इन द ऑर्गेनाइजेशन. दिस अलाउज इंडिविजुअल्स टू इंटीग्रेट विद ओवरऑल प्रोसेस. ठीक है, सो कोऑर्डिनेशन हमेशा यूनिटी ऑफ एफर्ट्स पे इम्फेसिस करता है. कैसे, इसमें क्या कर सकते हैं हम कि हम अगर एक टाइम और किसी एक्टिविटी को कैरी आउट करने का मैनर अगर हम उसे फिक्स कर दें तो जितने भी इंडिविजुअल उस पर्टिकुलर टास्क को कैरी आउट कर रहे होंगे एक साथ, उनके लिए ये आसान रहेगा कि वो बहुत ही आराम से एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट कर सकें ओवरऑल प्रोसेस को कैरी आउट करते टाइम. ठीक है, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, दिस ऑलवेज इम्फेसिस ऑन यूनिटी ऑफ एफर्ट्स. तो ये भी एक फीचर है कोऑर्डिनेशन का. ठीक है, दिस ऑलवेज इन्वॉल्व्स फिक्सिंग ऑफ टाइम एंड मैनर. सो कोई भी चीज़ अगर डिफाइंड होगी पर्टिकुलरली अच्छी तरह से तो वो हमेशा आसानी से कैरी आउट की जा सकती है स्टूडेंट्स. यहाँ पे सिर्फ यही कह रहे हैं आपसे. ठीक है, तो ये कैसे किया जा सकता है, यूनिटी ऑफ एफर्ट्स, हमेशा चीज़ें फिक्स रखेंगे और पहले से ही प्री डिफाइंड रहेंगी चीज़ें, तो वो हर एक इंडिविजुअल के लिए जो भी उस एक्टिविटी को कैरी आउट कर रहा होगा उसके लिए आसान रहेगा कोऑर्डिनेट करना. नेक्स्ट फीचर वी हैव, अ हायर डिग्री ऑफ कोऑर्डिनेशन हैपेंस विद द हायर डिग्री ऑफ इंटीग्रेशन इन द परफॉर्मेंस ऑफ वेरियस फंक्शन इंक्रीजेस. सो अगर जो है कोऑर्डिनेशन की हायर डिग्री, मतलब ज़्यादा कोऑर्डिनेशन कहाँ चाहिए होगा, जहाँ पे डिग्री ऑफ इंटीग्रेशन ज़्यादा हो. ठीक है, डिग्री ऑफ इंटीग्रेशन ऑफ व्हाट, परफॉर्मेंस ऑफ वेरियस फंक्शंस. ठीक है, जब भी हायर डिग्री ऑफ कोऑर्डिनेशन होता है वहाँ पर हमेशा ये बात याद रखिएगा कि जो डिग्री ऑफ इंटीग्रेशन होगी वो इंक्रीज करेगी. और डिग्री ऑफ इंटीग्रेशन ऑफ व्हाट, हमेशा परफॉर्मेंस ऑफ वेरियस फंक्शंस, जितने भी फंक्शंस परफॉर्म हो रहे हैं. ठीक है, उनकी इंटीग्रेशन ज़रूरी है. तो जितनी ज़्यादा जो है कोऑर्डिनेटेड रहेंगी चीज़ें उतना ही ज़्यादा डिग्री ऑफ इंटीग्रेशन भी इंक्रीज करेगा. नेक्स्ट फीचर वी हैव, इट इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एवरी मैनेजर इन द ऑर्गेनाइजेशन. इन फैक्ट दिस इज़ द इंटीग्रल to the role of a manager because he synchronizes the efforts of his subordinates with others. So, ये हर एक manager की responsibility है. ठीक है, तो यहाँ पे देखिए इस feature में क्या बोल रहा है कि ये जो है मैनेजर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो कोऑर्डिनेशन को जो है कैरी आउट करे. एंड इट इज़ इन फैक्ट दिस इज़ द इंटीग्रल टू द रोल ऑफ अ मैनेजर. ठीक है, तो ये सिर्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं, इट इज़ ऑल्सो इंटीग्रल टू हिज रोल. एंड बिकॉज ही सिंक्रोनाइजेज द एफर्ट्स ऑफ सबऑर्डिनेट्स विद अदर्स, सो उसी की मैनेजर की ही मतलब ये ड्यूटी होती है कि वो जितने भी सबऑर्डिनेट्स उसके अंडर में हैं उनके सारे एफर्ट्स, उन सभी के एफर्ट्स को वो सिंक्रोनाइज रखे, जो है कोऑर्डिनेटेड रखे. तो ये मैनेजर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये मैनेजर के पार्ट पर है फीचर. ठीक है, नेक्स्ट वी हैव इंपॉर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन इन मैनेजमेंट. सो व्हाई कोऑर्डिनेशन इज सो इंपॉर्टेंट इन मैनेजमेंट, ये देख लेते हैं. फर्स्ट पॉइंट, वी हैव यूनिटी इन डाइवर्सिटी. ठीक है,
कि एवरी लार्ज ऑर्गेनाइजेशन हैज़ अ लार्ज नंबर ऑफ एम्प्लॉयज ईच विद डिफरेंट व्यूज और ओपिनियंस एक्टिविटीज बैकग्राउंड्स. सो हम सब जानते हैं कि कोई भी बड़ी सी ऑर्गेनाइजेशन अगर होगी तो वहाँ बहुत सारे एम्प्लॉयज होंगे और सबके व्यूज ओपिनियंस एक्टिविटीज बैकग्राउंड उनके वर्क कल्चर उनका घर का जो होम एनवायरमेंट होता है उनका डोमेस्टिक एनवायरमेंट वो हर चीज़ सब जो है हर एम्प्लॉय की अलग अलग होती है. सो देर आर डाइवर्स एक्टिविटीज इन आर ऑर्गेनाइजेशन और उनकी जो एक्टिविटीज़ भी होती हैं ऑर्गेनाइजेशन में जो वो उनको दे आर रिस्पॉन्सिबल टू कैरी आउट वो भी अलग अलग होती हैं. तो इस तरह से इतनी डाइवर्सिटी के बाद भी अगर उनमें यूनिटी क्रिएट करनी हो तो हम कैसे करेंगे वो होती है थ्रू कोऑर्डिनेशन. देख लेते हैं ठीक है. हाउएवर ऑल दीज एक्टिविटीज़ वुड नॉट बी हाईली इफेक्टिव इन द एब्सेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन हैंस द कोऑर्डिनेशन इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर यूनिटी इन डाइवर्सिटी. तो हम देख सकते हैं कितनी भी डाइवर्स रहें जो है ऑर्गेनाइजेशन की वर्क कल्चर या ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे एम्प्लॉयज़ के बैकग्राउंड्स या उनके व्यू पॉइंट्स या ओपिनियंस कितनी भी डिफरेंट रहे कितनी भी डाइवर्स रहें बट उन्हें यूनाइट करने के लिए हम क्या यूज़ कर सकते हैं कोऑर्डिनेशन. उनकी जो एक्टिविटीज़ हैं दे विल बी हाईली इफेक्टिव इफ़ द कोऑर्डिनेशन इज़ देयर एंड इन एब्सेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन क्या होगा उनकी जो एक्टिविटीज़ हैं दे वोंट बी इफेक्टिव. ठीक है. नेक्स्ट वी हैव यूनिटी ऑफ डायरेक्शन. तो यूनिटी ऑफ डायरेक्शन का मतलब हम सब जानते हैं An organization needs to integrate the efforts and skills of different employees in order to achieve common objectives. So coordination also eliminates duplication of work leading to cost efficient operations. So unity of direction के through जो है coordination का क्या use कर सकते हैं हम ये है that this needs to integrate the efforts and skills of different employees in order to achieve a common objective. So जितने भी employees हैं जितने भी efforts उस तरफ किए जा रहे हैं एक common objective को achieve करने के लिए उन सारे ही efforts को इस तरह से integrate किया जा सकता है coordination के through. And ये भी यहाँ पे देखिए mention है कि that coordination also eliminates duplication of work leading to cost efficient operations. So अगर students coordinated नहीं रहेंगे employees या फिर ऐसा होगा कि जो है कई एक ही पर्सन को कई जगह से इंस्ट्रक्शंस मिल रहे हैं या कई तो यूनिटी ऑफ डायरेक्शन इसीलिए हेल्प करती है सो दैट डुप्लीकेशन जो है अवॉइड किया जा सके. सो क्योंकि देखिए डुप्लीकेशन जैसे भी यानी एक एक्टिविटी का दो बार होना अगर हो ऐसा होता है तो क्या होगा इससे सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या होती है कि जितनी भी रिसोर्सेज हैं वो वेस्ट चली जाती हैं एक एक्टिविटी अगर दो बार गलती से कैरी आउट हो जाए और ये अगर यूनिटी ऑफ डायरेक्शन ना हो तो ये बहुत चांसेस होते हैं कि वर्क का डुप्लीकेशन दैट मे अकर. सो इसीलिए कोऑर्डिनेशन दिस ऑल्सो एलिमिनेट्स डुप्लीकेशन ऑफ वर्क लीडिंग टू cost efficient operations. Next we have functional differentiation. So functional differentiation देख लेते हैं क्या है. An organization has many departments or sections performing different functions. All these functions are important for achieving the overall goals of the organization. And if all departments work in isolation from the others, then they might not work in tandem. ठीक है. Therefore the coordination is essential for integrating the functions. So ये बात तो हम सब जानते हैं कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में डिपार्टमेंट्स जो है डिफरेंट डिवाइडेड होते हैं और ये सारे सेक्शंस होते हैं अलग अलग बने हुए सो दैट उनके डिफरेंट फंक्शंस उन्हें जो है असाइन कर दिए जाते हैं अलॉट कर दिए जाते हैं और ये सारे फंक्शंस दे ऑल आर इम्पॉर्टेंट टू अचीविंग दी ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशनल गोल. ऐसा नहीं है कि सिर्फ जो सेल्स डिपार्टमेंट है उसी के जो है एफर्ट्स या एक्टिविटीज़ इंपॉर्टेंट हैं जो है ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स को अचीव करने के लिए. हर एक डिपार्टमेंट हर एक सेक्शन उन सबके एफर्ट्स इंपॉर्टेंट होते हैं सो दैट दी गोल मस्ट बी अचीव. So if all the departments will work in isolation from the others, then they might not work in tandem. ठीक है. इसका ये मतलब है that अगर सारे departments they will work separately or in isolation, तो इससे क्या होगा कि उनके बीच में एक कोऑर्डिनेशन जो है इस्टेब्लिश नहीं हो पाएगा. और टैंडम का देखिए मतलब होता है कि एक के साथ एक या एक के पीछे एक ऐसे करके. सो टैंडम यहाँ पे इसलिए ये यूज है देखिए कि उनका जो वर्क होगा ना दैट माइट नॉट बी कोऑर्डिनेटेड और जो है अलाइन नहीं होगा. सो देयरफॉर कोऑर्डिनेशन इज एसेंशियल फॉर इंटीग्रेटिंग दी फंक्शंस. सो नेक्स्ट इंपॉर्टेंस इज ऑन द पार्ट ऑफ लेसर डिस्प्यूट्स. सो लेसर डिस्प्यूट्स कैसे कोऑर्डिनेशन से हम जो है डिस्प्यूट्स को मिनिमाइज कर सकते हैं कैसे रिड्यूस कर सकते हैं. सो मैनी डिपार्टमेंट्स प्ले एन इंपॉर्टेंट रोल इन हेल्पिंग द ऑर्गेनाइजेशन अचीव इट्स गोल एंड दे आर ऑल्सो केपेबल ऑफ असेसिंग द नेचर एंड स्कोप ऑफ वर्क दे परफॉर्म. सो हाउएवर दे आर यूजली अनअवेयर ऑफ द इंपॉर्टेंस ऑफ अदर डिपार्टमेंट्स रोल लीडिंग टू डिस्प्यूट. सो कॉर्डिनेशन कैन हेल्प सॉल्व सच डिस्प्यूट्स. कई बार होता है ऐसा कि स्टूडेंट्स जितने भी डिपार्टमेंट्स होते हैं उनको अपना रोल पता होता है उनको अपना काम पता होता है कि
हाउ मच ऑफ हार्ड वर्क दे हैव डन, दे हैव परफॉर्म, बट ऐसा हो सकता है कि वो नहीं जानते या नहीं समझ पाते हैं बहुत आराम से कि अदर डिपार्टमेंट्स जो हैं वो भी उतना ही हार्ड वर्क कर रहे हैं, उतना ही डेडिकेटेड हैं वो लोग भी, और इसी वजह से जो है कई बार डिस्प्यूट्स अकर हो सकते हैं. तो इसलिए जितने वो जो है डिपार्टमेंट्स आपस में कोऑर्डिनेटेड रहेंगे, वो एक दूसरे के एफर्ट्स को जो है रिस्पेक्ट करेंगे, समझेंगे, तो इससे डिस्प्यूट्स इस तरह के कम रहते हैं. और जितना कोऑर्डिनेटेड रहेगी आपकी जो है पर्टिकुलर डिपार्टमेंट्स, पर्टिकुलर सेक्शंस, या हर एक एम्प्लॉय जितना कोऑर्डिनेटेड रहेगा, उतने ही डिस्प्यूट्स के चांसेस रिड्यूस हो जाते हैं, कम हो जाते हैं. ठीक है, नेक्स्ट वी हैव रिकन्सिलिएशन ऑफ गोल्स. All individuals have their own goals which are more important to them than the organizational goals. So coordination helps them to reconcile the employee's goal with the departmental and organizational goals. सो एज़ वी नो स्टूडेंट्स, जितने भी एम्प्लॉयज़ होते हैं उनके अपने पर्सनल गोल्स होते हैं, और ये पर्सनल गोल्स उनके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ज़्यादा वैल्यूएबल होते हैं जो भी ऑर्गेनाइजेशनल गोल होगा उससे भी ज़्यादा. सो कोऑर्डिनेशन के थ्रू ऐसा किया जा सकता है कि जो एम्प्लॉय का गोल है और जो डिपार्टमेंट या ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स हैं उनको उसके साथ जो है रिकनसाइल किया जा सके, यानी कि मिला लिया जा सके. ठीक है, तो इसके लिए भी कोऑर्डिनेशन का यूज़ होता है, हैंस इट इज़ इम्पॉर्टेंट. एंड नेक्स्ट वी हैव ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज. सो प्राइमरली coordination ensures that employee do not engage in cross purpose work since it brings together the human and material resources of the organization. Therefore there is less wastage of resources which helps the organization utilize them optimally. Theek hai. सो स्टूडेंट्स, ये बात तो हम सब जानते हैं कि अगर हम चाहते हैं कि रिसोर्सेज को हम ऑप्टिममली यूटिलाइज़ करें तो वो हम कैसे कर सकते हैं, जितनी लेस वेस्टेज होगी रिसोर्सेज की उतना ही हम रिसोर्सेज को ऑप्टिममली यूटिलाइज़ कर सकेंगे. तो ये कोऑर्डिनेशन से कैसे पॉसिबल है, यहाँ की जो फर्स्ट थ्री लाइन्स मेंशन है ना, इन्हें पढ़िए आप रिलेट कर पाएंगे. दैट प्राइमरीली कोऑर्डिनेशन इंश्योर्स दैट एम्प्लॉयज डू नॉट एंगेज इन क्रॉस पर्पस वर्क सिंस इट ब्रिंग्स टुगेदर द ह्यूमन एंड मटेरियल रिसोर्सेज ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. सी स्टूडेंट्स, यहाँ पे जो क्रॉस पर्पस वर्क लिखा हुआ है इसे समझने की कोशिश कीजिए, आपको ये पूरा क्लियर हो जाएगा. बेसिकली क्रॉस पर्पस का मतलब क्या होता है, अगर ऐसे मेंशन है ना क्रॉस पर्पस, तो इसका ये मतलब होता है दैट टू पीपल आर एट क्रॉस पर्पस इफ दे डू नॉट अंडरस्टैंड ईच अदर बिकॉज दे आर टॉकिंग अबाउट डिफरेंट थिंग्स विदाउट रियलाइजिंग इट. मतलब कि वो इंटेंशनली ऐसा नहीं कर रहे होते हैं, बट दे आर टॉकिंग अबाउट डिफरेंट थिंग्स विदाउट रियलाइजिंग व्हाट दे आर टॉकिंग अबाउट. तो इसका ये मतलब कि एम्प्लॉयज़ अगर जो है उनके बीच में क्रॉस पर्पस, इफ़ दे आर एंगेज इन क्रॉस पर्पस वर्क, तो इससे क्या होगा, उनमें कोऑर्डिनेशन बिल्कुल भी नहीं रहेगा, और उनकी हो सकता है उनसे डुप्लीकेशन हो जाए किसी एक ही पर्टिकुलर वर्क का, किसी एक ही पर्टिकुलर टास्क का. तो इसलिए कोऑर्डिनेशन के थ्रू प्रोटेक्ट्स एम्प्लॉय टू नॉट टू एंगेज इन क्रॉस पर्पस वर्क. और ये क्रॉस पर्पस स्टूडेंट्स मैं इसलिए एम्फेसाइज करके बता रही हूँ क्योंकि एक एग्जाम में मुझे जो है ये क्वेश्चन फेस करना पड़ा था कि क्रॉस पर्पस का वहाँ पे सिर्फ मुझे मीनिंग पूछा गया था क्योंकि उस पेपर में इंग्लिश भी आता था. एंड आई थिंक FCAT का के क्वेश्चन पेपर मैंने देखा है, 2018 की बात है ये. ठीक है, तो क्रॉस पर्पस वर्क उसमें पूछा था कि क्रॉस पर्पस क्या होता है. ठीक है, इट इज़ ऑल्सो यूज एज अ फ्रेज और idiom भी बोल सकते हैं आप इसको. ठीक है, तो बेसिकली क्रॉस पर्पस समझ जाइए तो भी आपको ये तीन चार लाइंस जो हैं ऊपर की बहुत आसानी से आप रिलेट कर पाएंगे कि कैसे कोऑर्डिनेशन के थ्रू हम जो है रिसोर्सेज का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन कर सकते हैं. तो जितनी लेस वेस्टेज होंगी उतनी ही जो है रिसोर्सेज ऑप्टिममली यूटिलाइज होंगी, और ये वेस्टेज कैसे हम रिड्यूस कर सकते हैं एम्प्लॉयज़ में बेटर कोऑर्डिनेशन इस्टेब्लिश करके. और बेटर कोऑर्डिनेशन के लिए ये ज़रूरी है कि एम्प्लॉयज़ जो है क्रॉस पर्पस वर्क में एंगेज ना हो. ठीक है, यानी कि वो एक दूसरे के वर्क को समझें. ठीक है, दे इफ़ दे आर वर्किंग टुगेदर वो एक दूसरे के टास्क को, एक्टिविटीज़ को हिंडर ना करें, ब्लॉक ना करें. ठीक है, नेक्स्ट वी हैव लिमिटेशंस ऑफ कोऑर्डिनेशन इन मैनेजमेंट. ऑफकोर्स जिस भी चीज़ों की एडवांटेजेस होती हैं उनके साथ उनकी लिमिटेशंस ज़रूर होती हैं स्टूडेंट्स. तो यहाँ पे सबसे पहले देख लेते हैं फर्स्ट वन, दैट इज़ लैक ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव टैलेंट. तो कई बार ऐसा होता है दैट वाइल हायरिंग एम्प्लॉयज इट इज़ पॉसिबल दैट सम इनएफिशिएंट कैंडिडेट्स हु गेट सेलेक्टेड डू नॉट अंडरस्टैंड द एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसीजर्स प्रॉपरली. दिस कैन रिजल्ट इन इनएफेक्टिव कोऑर्डिनेशन. ऐसा कई बार हो सकता है स्टूडेंट्स, बहुत ही कॉमन सी चीज़ है कि जो भी कैंडिडेट्स उनको जो है सिलेक्शन की जो है उनका हुआ होता है, उनकी रिक्रूटमेंट हुई होती है, कई बार ऐसा होता है कि उनसे एडमिनिस्ट्रेटिव जो प्रोसीजर्स होते हैं उनको पूरी तरह से क्लियर नहीं हो पाते हैं, और इसकी वजह से क्या होता है, हमेशा कोऑर्डिनेशन हैम्पर होती है, अफेक्ट होती है, और इसका रिजल्ट ये होता है कि कोऑर्डिनेशन इनइफेक्टिव हो जाती है. तो यानी जहाँ पे भी लैक ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव टैलेंट होगा एम्प्लॉयज़ के बीच में, तो ये हमेशा जो है इट हैम्पर्स द कोऑर्डिनेशन और एनहेंस द एक्टिविटीज़ विल बी कैरीड आउट
आउट इन अ इनएफिशिएंट मैनर. तो इसलिए जब कोऑर्डिनेशन के लिमिटेशंस भी हैं, और सबसे पहला लिमिटेशन यही है. नेक्स्ट कम्स मिसअंडरस्टैंडिंग. तो मिसअंडरस्टैंडिंग भी कोऑर्डिनेशन का एक लिमिटेशन है, देख लेते हैं कैसे. In a large organization, hundreds of employees work together and interact on daily basis. Ideally, they must have a mutual understanding and work as a team. However, in many cases, misunderstanding creep in between employees, which creates a problem in coordination. So, देखिए, misunderstanding हो जाना आपस में employees के बीच में बहुत ही common सी चीज़ है. और large organizations में क्या होता है, hundreds of employees, they work together and interact with each other on a daily basis. यानी कि जो रोज़ साथ काम कर रहे हैं, जो रोज़ interact कर रहे हैं, उनके बीच में बहुत सारी mutual understanding भी होती है, एंड दे वर्क टुगेदर एज अ टीम. बट कई बार ऐसा होता है कि मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो जाती हैं किसी एम्प्लॉयज के बीच में, या किसी दो डिपार्टमेंट्स के बीच में भी ऐसा हो सकता है स्टूडेंट्स. तो मिसअंडरस्टैंडिंग एक बहुत बड़ा लिमिटेशन है कोऑर्डिनेशन से रिलेटेड. नेक्स्ट वी हैव टाइप्स ऑफ कोऑर्डिनेशन. तो देख लेते हैं कोऑर्डिनेशन कितने टाइप का होता है. So in an organization, the efficient coordination of internal and external components helps in reducing the complexities. So यानी कि हम अगर internally और externally दोनों ही तरफ अगर efficient coordination रखेंगे, तो इससे क्या होता है कि complexities जितनी भी होती हैं ना related to carrying out any activity, वो उसे reduce किया जा सकता है through coordination. ठीक है, तो therefore the organization experiences an increase in productivity, easier integration of micro and macro level organizational dynamics, a better connection of roles among intra-organizational and inter-organizational groups, as well as building more trust among competing groups and defining organizational tasks. तो इसका फायदा यहाँ पे देखिए स्टूडेंट्स नीचे मेंशन है कि अगर हम इंटरनल और एक्सटर्नल कंपोनेंट्स के बीच में ऐसा कोऑर्डिनेशन रखेंगे, तो इससे होगा क्या कि जो ऑर्गेनाइजेशन है, दिस विल एक्सपीरियंस इंक्रीज इन प्रोडक्टिविटी. ठीक है, उनकी इंटीग्रेशन अमंग माइक्रो एंड मैक्रो लेवल भी जो है आराम से हो पाएगा, इट विल बी इजिली डन. एंड अ बेटर कनेक्शन ऑफ रोल अमंग इंट्रा ऑर्गेनाइजेशनल, यानी कि ऑर्गेनाइजेशन के विद इन, एंड इंटर ऑर्गेनाइजेशनल यानी कि अदर ऑर्गेनाइजेशन के साथ भी उनका जो कनेक्शन है उनके उसमें भी कॉर्डिनेशन बेटर हो पाएगा. ठीक है, एज वेल एज बिल्डिंग ट्रस्ट अमंग दी कंपीटिंग ग्रुप्स एंड डिफाइनिंग ऑर्गेनाइजेशनल टास्क. तो ये सारी चीज़ें अचीव की जा सकती हैं अगर हम अपने इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों कंपोनेंट्स को एफिशिएंटली कोऑर्डिनेट कर पाते हैं. सो बेसिकली इसी पे हमारा जो है टाइप्स जो है बेस्ड है, यानी कि इंटरनल कोऑर्डिनेशन एंड एक्सटर्नल कोऑर्डिनेशन, दो टाइप के कोऑर्डिनेशन होते हैं स्टूडेंट्स. तो देख लेते हैं सबसे पहला वाला यानी कि इंटरनल कोऑर्डिनेशन, ये क्या होता है. इट इज़ ऑल अबाउट एस्टेब्लिशिंग अ रिलेशनशिप बिटवीन ऑल दी मैनेजर्स, एग्जीक्यूटिव्स, डिपार्टमेंट्स, डिविजन्स, ब्रांचेस एंड एम्प्लॉयज और वर्कर्स. यानी कि इंटरनली जितने भी एलिमेंट्स प्रेजेंट होते हैं एक ऑर्गेनाइजेशन में, उनके बीच में जो है इस तरह से रिलेशनशिप एस्टेब्लिश करना, सो दैट उनके काम आपस में जो है एक दूसरे की हेल्प ही करें, उनकी एक्टिविटीज़ एक दूसरे से कोऑर्डिनेटेड हों, सो दैट जो ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स हैं उन्हें अच्छी तरह से अचीव किया जा सके. ठीक है, और इसमें भी देखिए सब हेडिंग्स में जो वर्टिकल कोऑर्डिनेशन और हॉरिजॉन्टल कोऑर्डिनेशन है इसको भी देख लेते हैं. तो इंटरनल कोऑर्डिनेशन में बेसिकली दो ग्रुप होते हैं, एक होता है वर्टिकल, एक होता है हॉरिजॉन्टल कोऑर्डिनेशन. देख लेते हैं वर्टिकल क्या है. अ सुपीरियर अथॉरिटी कोऑर्डिनेट्स हिज वर्क विद दैट ऑफ हिज सबऑर्डिनेट्स एंड वाइस वर्सा. यानी कि वर्टिकली एक पर्सन जो सुपीरियर उस पर है, हायरार्की पे है या अपर रैंक पे है, वैसे सुपीरियर अगर अपने किसी सबऑर्डिनेट के साथ ही कोऑर्डिनेट्स, तो ये क्या हुआ, वर्टिकल. और ऐसे ही अगर सबऑर्डिनेट अपने सुपीरियर से इस तरह से कोऑर्डिनेट करता है अपनी जो है वर्क को, तो ये क्या हुआ, वर्टिकल कोऑर्डिनेशन. जैसे कि आप एग्जांपल ले सकते हैं, एक सेल्स मैनेजर, ही विल कोऑर्डिनेट हिज टास्क विद हिज सेल्स सुपरवाइजर. ठीक है, ऑन दी अदर हैंड सेल्स सुपरवाइजर भी ये कर सकता है कि वो अपने सेल्स मैनेजर से कॉन्टैक्ट करें. तो जितने भी जो है वर्टिकली चीज़ें कोऑर्डिनेट होती हैं जब भी, तो वो वर्टिकल कोऑर्डिनेशन में आती है. नेक्स्ट इज हॉरिजॉन्टल कोऑर्डिनेशन. सिंपली हॉरिजॉन्टल कोऑर्डिनेशन कहाँ होगा, जब एम्प्लॉयज सेम स्टेटस या सेम रैंक पे काम कर रहे होंगे, अगर उनके बीच में कोऑर्डिनेशन है तो वो कैसा कोऑर्डिनेशन होगा, हॉरिजॉन्टल. देख लिया यहाँ पे लिखा भी है, इन हॉरिजॉन्टल कोऑर्डिनेशन एम्प्लॉयज ऑफ द सेम स्टेटस एस्टैब्लिश अ रिलेशनशिप बिटवीन देम फॉर बेटर परफॉर्मेंस. आप एग्जाम्पल में देख सकते हैं, दी कोऑर्डिनेशन बिटवीन डिपार्टमेंट हेड्स और सुपरवाइजर और कोवर्कर्स. यानी कि जो हेड ऑफ डिपार्टमेंट्स होते हैं वो भी सेम जो है स्टेटस पे होते हैं. प्रोडक्शन डिपार्टमेंट अगर सेल्स डिपार्टमेंट से और सेल्स डिपार्टमेंट मार्केटिंग डिपार्टमेंट से अगर कनेक्टेड रहे, तो इस तरह से वो क्या कर सकते हैं, अपने कोऑर्डिनेशन को जब एस्टेब्लिश करते हैं, तो इस तरह के कोऑर्डिनेशन को हम हॉरिजॉन्टल कोऑर्डिनेशन कहते हैं. नेक्स्ट वी हैव एक्सटर्नल कोऑर्डिनेशन. इसमें क्या होता है, एज द नेम सजेस्ट, एक्सटर्नल कोऑर्डिनेशन में इज ऑल अबाउट एस्टेब्लिशिंग अ रिलेशनशिप बिटवीन द एम्प्लॉयज ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन एंड पीपल आउटसाइड. यानी कि ऑर्गेनाइजेशन के जो एलिमेंट्स होते हैं हमारे एम्प्लॉयज और हमारा मैनेजमेंट, उनकी जो है बेटर रिलेशनशिप अगर रहे बाहर की जो है इन्वायरमेंट के साथ, यानी कि बेटर कोऑर्डिनेशन रहे, इसके लिए हम एक्सटर्नल कोऑर्डिनेशन बोलते हैं. ठीक है, इसको
And these relationships are established with a view to having a better understanding of outsiders like market agencies ho gayi, public ho gaya, aapke competitors hain, customers hain, government agencies hain, financial institutions hain, etc. In sab ke saath jitne bhi relationships hote hain na, agar ye bhi coordinated rahenge to day to day working jo hai organization ki aaram se ho sakegi. So usually organizations entrust a public relationships officer, इसे PRO भी बोलते हैं, विद द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एस्टैब्लिशिंग कॉर्डियल रिलेशनशिप्स बिटवीन द एम्प्लॉयज ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन एंड आउटसाइडर्स. सो इस पर्टिकुलर जो है एक्टिविटी के लिए हर एक ऑर्गेनाइजेशन में दे हैव अ पब्लिक रिलेशन ऑफिसर, PRO बोलते हैं इन्हें, ठीक है. इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है, दे एस्टैब्लिश रिलेशनशिप बिटवीन द एम्प्लॉयज ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन एंड आउटसाइडर. सो आउटसाइडर्स जो यहाँ देखिए मेंशन है स्टूडेंट्स, मार्केट एजेंसीज हो गई, पब्लिक है, कॉम्पिटिटर्स हैं, कस्टमर्स हैं, ठीक है, गवर्नमेंट एजेंसीज हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, इन सब की भी इम्पैक्ट होती है एक ऑर्गेनाइजेशन की वर्किंग में. तो इनके साथ भी कोऑर्डिनेटर रहना बिल्कुल ज़रूरी है और इसी के लिए PROs होते हैं, वो जो है एक्टिविटीज ऐसी कैरी आउट करते हैं ताकि वो बेटर कोऑर्डिनेशन इस्टेब्लिश कर सकें. सो नेक्स्ट वी हैव द कोऑर्डिनेशन, द एसेंस ऑफ मैनेजमेंट. तो कोऑर्डिनेशन को एसेंस ऑफ मैनेजमेंट क्यों कहते हैं ये हम देखेंगे स्टूडेंट्स. तो देख लीजिए आपके यहाँ पे प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, सारे जो बेसिक मैनेजरियल फंक्शंस होते हैं वो मेंशन हैं. तो कोऑर्डिनेशन बेसिकली इन सभी फंक्शंस के साथ ही साथ कैरी आउट होता है. दिस इज़ व्हाई इट इज़ कॉल्ड द एसेंस ऑफ मैनेजमेंट. यानी कि जितने भी बेसिक फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट हम कैरी आउट करते हैं, मैनेजमेंट कैरी आउट कर रही होती है, उन सबके ही साथ साथ कोऑर्डिनेशन भी कैरी आउट हो रहा होता है, इसीलिए हम उसे कह सकते हैं कि इट इज़ एसेंस ऑफ मैनेजमेंट. देख लेते हैं कि प्लानिंग में कोऑर्डिनेशन का क्या रोल है. सो फर्स्ट वन इज प्लानिंग. सो इन प्लानिंग कोऑर्डिनेशन अलाउज अ मैनेजर टू असेस वट ही मस्ट इंक्लूड और एक्सक्लूड इन अ गुड प्लान. सो प्लानिंग ऑल्सो फैसिलिटेट्स कोऑर्डिनेशन बाय इंटीग्रेटिंग वेरियस प्लान्स थ्रू म्यूचुअल डिस्कशन एंड एक्सचेंजिंग आइडियाज. सो प्लानिंग के टाइम पे कोऑर्डिनेशन का क्या रोल है, दिस अलाउज अ मैनेजर टू असेस वट ही मस्ट इंक्लूड और एक्सक्लूड इन अ गुड प्लान. और ये वो कैसे कर सकता है, ही कैन डिस्कस थिंग्स विद अदर्स एंड ही कैन ऑल्सो एक्सचेंज द आइडियाज फ्रॉम फेलो वर्कर्स, ठीक है. Next we have organizing. So organizing requires a lot of coordination. Whenever the management assigns tasks or activities to individuals or groups, coordination allows them to organize it well. सो ऑर्गेनाइजिंग जानते ही हैं हम सब कि बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है फंक्शन होता है मैनेजमेंट का, और अगर इसमें कोऑर्डिनेशन नहीं होगा तो जितनी भी टास्क असाइन हो रही हैं, एक्टिविटीज़ किसी भी इंडिविजुअल या ग्रुप को जो है असाइन की जा रही हैं, तो ऐसा हो सकता है कि उसमें कोऑर्डिनेशन ना होने की वजह से कुछ जो है कन्फ्यूजन या केओस अराइज हो जाए. तो ऐसी चीज़ों को अवॉइड करने के लिए देयर मस्ट बी कोऑर्डिनेशन, और जो है ऑर्गेनाइज करते वक्त भी कोऑर्डिनेशन का वहाँ पर प्रेजेंट होना ज़रूरी है. नेक्स्ट वी हैव स्टाफिंग. सो स्टाफिंग में क्या होता है कि इन स्टाफिंग कोऑर्डिनेशन हेल्प्स टू स्पेसिफाई द टाइप ऑफ स्टाफ रिक्वायर्ड एंड रेशनल प्लेसमेंट, ठीक है. फॉर बेटर कोऑर्डिनेशन द मैनेजमेंट ऑलवेज इंश्योर्स दैट दे हायर द राइट नंबर ऑफ एम्प्लॉयज विद द एप्रोप्रिएट स्किल्स एंड क्वालिफिकेशन. सी अगर जो है हमारी मैनेजमेंट अगर ज़्यादा लोगों को जो है एम्प्लॉय कर लेती है ज़्यादा, तो वहाँ पर ओवर स्टाफिंग हो जाएगी, और ओवर स्टाफिंग हमेशा जितने ज़्यादा लोग होंगे उतने ही कोऑर्डिनेशन पर रिस्क होता है. सो अगर बेटर कोऑर्डिनेशन मैनेजमेंट को चाहिए तो दे मस्ट इंश्योर दैट दे हायर द right number of employees with appropriate skills and qualifications. This also ensures that they have the right man in the right job. So staffing mein bhi coordination ka role hai, theek hai. Next we have directing. So in directing, coordination provides focus to the manager, theek hai. In fact, the purpose of giving orders or instructions to subordinates is served only when there is a sense of coordination and harmony between them. So directing ka to matlab yahi hota hai ki kisi ko jo hai instructions provide karna. To agar wahan pe coordination nahi hoga, to agar main instructions provide kar bhi rahi hu to bhi mere subordinate might not hear me, theek hai, he might not listen what I am instructing him. To isliye yahan pe bhi bahut zaruri hai ki directing mein bhi coordination ki presence, ठीक है. नेक्स्ट वी हैव कंट्रोलिंग. सो कंट्रोलिंग में क्या होता है कि कोऑर्डिनेशन, दिस मेक्स रिपोर्टिंग रियलिस्टिक, ठीक है. थ्रू कोऑर्डिनेशन द मैनेजमेंट इंश्योर्स दैट द एक्चुअल परफॉर्मेंस इज एज क्लोज टू द स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस एज पॉसिबल. सो कंट्रोलिंग में बेसिकली हम क्या चेक करते हैं कि जो हमारे सेट स्टैंडर्ड्स है वो एक्चुअल परफॉर्मेंस से मैच कर भी रहे हैं या नहीं. सो दिस मेक्स रिपोर्टिंग रियलिस्टिक. सो कोऑर्डिनेशन के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, जो रिपोर्टिंग होती है कंट्रोलिंग के टाइम में, जो रिपोर्ट्स जो है प्रिपेयर होती है, उन्हें रियलिस्टिक वे में हम प्रिपेयर कर सकते हैं. And management can also ensure that the actual performance is as close to the standard performance as possible. ठीक है.
Okay, this is all for today. I hope the topic was clear to you. And students, as I upload videos daily, and there are many more videos to come. So subscribe now if you haven't subscribed yet. And convey your doubts in the comment box or through email. You can find my mail ID in the description box. Stay tuned to my channel. और अगर आपको BHU BCom entrance related किसी भी topic में कोई भी confusion हो, तो mention that in the comment box. I will include them as well. इससे पहले भी हुआ है ये students. मेरे कुछ students ने मुझे जो है request किए थे कुछ topics and I made video. ASAP I could. So stay home, stay safe, and like the video, share it with your friends, subscribe to my channel, and hit the bell icon so you never miss any update from my channel. Happy